दोस्तों अगर आपको भी टिनिटस है, कान में से रिंगिंग नॉइज़ या बजिंग नॉइज़ या सीटी की आवाज़ आती है, तो दोस्तों ये खास एक्यूप्रेशर थेरेपी के पॉइंट आपकी बहुत मदद करेंगे इस प्रॉब्लम से रिलीफ दिलाने के लिए। इस फोटो का स्क्रीनशॉट ले लीजिए या इस वीडियो को सेव या शेयर कर लीजिए ताकि ये वीडियो कहीं आपसे मिस ना हो जाए। दोस्तों जिस प्रकार से मैं रिफ्लेक्स एरिया में प्रेशर दे रहा हूँ, मैंने आपको फ़ोटो दी है, दोनों हाथ में सेम रहेंगे पॉइंट्स। दोस्तों अगर आपको राइट ईयर में टिनिटस का प्रॉब्लम है तो आप राइट हैंड में प्रेशर देंगे, अगर लेफ़्ट में है तो लेफ़्ट में देंगे, दोनों में है तो दोनों में दे सकते हैं। दोस्तों जिस टाइप से मैं प्रेशर दे रहा हूँ धीरे धीरे और डीपली, उस टाइप से ही आपको अच्छे से प्रेशर देना है। दोस्तों आपको ये रेगुलर 21 डेज़ तक करना है। आपकी पूरी उंगलियों में आपको प्रेशर देना है। जैसे ये मैंने उंगलियों के नीचे दिया, आपको आपके उंगलियों के टॉप में भी प्रेशर देना है। प्रेशर डीप होना चाहिए, आपको बिल्कुल भी अपनी बॉडी को हर्ट नहीं करना है, जितना सहन हो सके उतना ही प्रेशर देना है। दोस्तों मैंने आपको जो सबसे पहले फ़ोटो दिखाई उस के हिसाब से आप रेगुलर आप प्रेशर दीजिए। शुरुआत में हर एक पॉइंट पे 1 से 2 मिनट प्रेशर दीजिए। देखिए जिस टाइप से मैं इस अंगूठे के ऊपर प्रेशर दे रहा हूँ, ठीक इसी प्रकार आपको सभी उंगलियों में प्रेशर देना है, दोनों हाथ की। जैसे मैंने दूसरे अंगूठे पे भी प्रेशर दिया है, उसी टाइप से आपको भी प्रेशर देना है। दोस्तों हर एक पॉइंट पे 1 से 2 मिनट तक आप प्रेशर दीजिए और लगातार 21 डेज तक दीजिए प्रेशर। इस प्रॉब्लम से आपको रिलीफ दिलाने में ये एक्यूप्रेशर थेरेपी बहुत मदद कर सकती है। दोस्तों अगर आप भी नेचुरली हील होना चाहते हैं तो ऐसे ही वीडियो एक्यूप्रेशर थेरेपी से रिलेटेड मैं अपने चैनल पे अपलोड करते रहता हूँ, लाते रहता हूँ। अगर आपके किसी फ्रेंड या फैमिली मेम्बर में किसी को टिनिटस का प्रॉब्लम है तो उनके साथ ये वीडियो ज़रूर शेयर करिए। थैंक यू सो मच।